आदमी यह देखकर डर गया कि समुद्र का पानी तेजी से डैम की ओर आ रहा है। आने वाले खतरे को भांपते हुए उसे तुरंत एहसास हुआ कि एक ऐसी सुनामी आने वाली है जो पहले कभी नहीं हुई। खुद को बचाने के लिए उसने जल्दी से अपनी नाव सुनामी की तरफ मोड़ दी। आसपास की नावों ने भी यही किया, क्योंकि सुनामी की एक बड़ी लहर बनने से पहले उसे पार करके ही उनके बचने का चांस था। किनारे पर लौटने का मतलब था कि बड़ी लहर से कुचलकर मर जाना। अचानक पलक झपकते ही सुनामी ने हजारों मीटर ऊंची एक बड़ी लहर छोड़ दी, जो पहले ही गोल्डन गेट ब्रिज को पार कर चुकी थी। ये देखकर उस आदमी ने तुरंत अपनी स्पीड बढ़ा दी और हजारों मीटर ऊंची लहर की ओर दौड़ पड़ा। उसे क्या पता था कि वह जितना ऊपर चढ़ेगा ढलान उतनी ही खड़ी होगी। जल्द ही नाव बहुत ज्यादा ऊंचाई पर पहुंच गई। इस समय उसके बगल में स्पीड बोट, जिसमें पावर की कमी थी, तुरंत एक तरफ झुक गई। लगातार लहरों ने उसे निगल लिया। लेकिन जैसे ही वह आदमी बड़ी लहर की चोटी पर पहुंचने वाला था, उसने एक बहुत ही डरावना नजारा देखा।